तो जय हिंद दोस्तों, मेरा नाम है अतुल और स्वागत है आपका अपने YouTube चैनल अतुल टेक बाजार में। दोस्तों ये है मेरे हाथ में Realme 3 डिवाइस और इसमें मुझे Realme UI का अपडेट मिल चुका है। और ये मैं बार बार इसलिए बोलता हूँ क्योंकि बहुत से लोग बिलीव नहीं करते हैं, इसलिए मुझे बोलना पड़ता है और बताना पड़ता है। तो आप देख सकते हो C.04 का अपडेट मिला है। अबाउट सेक्शन में भी मैं जाके बता देता हूँ कि Realme 3 डिवाइस है और इसमें Realme UI का अपडेट मिल गया है। तो यहाँ पे कुछ इशूज़ आ रहे थे अपडेट के बाद। यहाँ पे अगर आप म्यूज़िक ऐप को ओपन करते हो तो यहाँ पे दोस्तों नोटिफिकेशन साउंड बार बार आ रहा था और वाइब्रेट में रखते हो तो वाइब्रेट बार बार होता है। जब भी आप कोई सॉन्ग प्ले करते हो, पॉज करते हो तो बहुत सारा यहाँ पे साउंड आ रहा है इरिटेटिंग वाला, जिसमें आपको नोटिफिकेशन साउंड बार बार सुनने को मिल रहा है। तो इस बग्स को यहाँ पे हम फिक्स करने वाले हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अगर से आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ से कर लीजिएगा, बेल आइकन को भी प्रेस कर लीजिएगा। यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हो जैसे ही आप कोई सॉन्ग को प्ले करते हो तो यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड आने लगता है और एक बार अगर आप टैप करते हो, पॉज करते हो तो भी यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड आपको सुनाई देता होगा। और अगर आपने दोस्तों हेडफोन लगा रखे हैं तो यहाँ पे नोटिफिकेशन साउंड जो है बहुत ज़्यादा इरिटेट करता होगा। तो ये जो प्रॉब्लम है अभी यहाँ पे अगर आप वाइब्रेट रखते हो तो भी प्रॉब्लम यही आ रही है। यहाँ पे दोस्तों अगर आपने वाइब्रेट में रख के भी अगर आप सॉन्ग प्ले करते हो, टैप करते हो, पॉज करते हो तो भी यहाँ पे आपको वाइब्रेट की जो है नोटिफिकेशन आने लगेगा। तो इसीलिए जो है ये कुछ ज़्यादा ही इरिटेटिंग हो गया। अब यहाँ पे आपको कुछ करना नहीं है, यहाँ पे ऐप इन्फो में टैप कर देना है म्यूज़िक ऐप की और यहाँ पे आपको एक ऑप्शन दिख जाएगा मैनेज नोटिफिकेशन वाला। उसमें आपको सबसे नीचे वाला ऑप्शन दिखेगा प्ले कंट्रोल, इसे आपको ऑफ़ कर देना है और इसे नन में रख देना। जैसे आप इसे ऑफ़ कर दोगे आपकी जो नोटिफिकेशन साउंड वाली जो इशू है, प्रॉब्लम है, वो यहाँ पे Realme UI 3 में जो Realme UI है उसमें सॉल्व हो जाएगी। तो ये इजीली प्रोसेस है, आप यहाँ पे कर सकते हो। और यहाँ पे जो ऐप इन्फो में जाके सिर्फ आपको उसे ऑफ़ कर देना है, उसके बाद जो है कोई भी आपको प्रॉब्लम नहीं आने वाली है। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। और भी अगर आपको कोई बग्स फेस हो रहे होंगे तो मुझे कमेंट सेक्शन में जरूर से बताइएगा या फिर मेरे टेलीग्राम ग्रुप को ज्वाइन करके वहाँ पे आप बता सकते हो। तो इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। ये वीडियो आपको पसंद आया होगा तो प्लीज़ से मेरे चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। तब तक के लिए जान दोस्तों, बोलते रहिए वंदे मातरम।